अखिल भारतीय कोली समाज चलता है, अखिल भारतीय युवा कोरी कोरी समाज चलता है, क्षत्रिय भी लगाते हैं, पीछे राजपूत भी लगाते हैं, कई संगठन हैं। तो हमारा मुख्य उद्देश्य ये है कि देश में जितने भी ये संगठन चल रहे हैं इनका एक महासंघ हो, और महासंघ के तहत जो है ये जो प्रतिनिधि है इनके संगठनों के वो हमारे साथ जोड़ने का हम प्रयास करेंगे और इनको जोड़ा भी जाएगा। और एक महासंघ जो बनेगा वो एक विचारधारा के साथ बनेगा, जैसे कि संरक्षक जी ने कहा कि जो भगवान बुद्ध की जो विचारधारा है, जो शिक्षाएं हैं, जो उनके शील हैं, समाधि है, प्रज्ञा है, आर्य अष्टांगिक मार्ग है, उस पर हाँ ये संगठन चलेगा और उनके विचारों को आगे बढ़ाएगा और देश को उन्नति के पथ पर जो हमारे लोग हैं जो दबे कुचले हैं, कई स्टेट में दबे कुचले हैं जिनको दलित भी कहा जाता है, और कई स्टेट में जो है ये जैसे मैंने बताया कि राजपूत और क्षत्रिय भी लगाते हैं कई संगठन, तो उसमें मनुवाद की झलक नज़र आती है हमें। समानता जो बाबा साहब के द्वारा दी गई है, भारत के संविधान के तहत जो समानता पर आधारित समतामूलक समाज जो बनाना है हमें, उस विचारधारा से थोड़ा हट जाता है, लीक से हट जाते हैं और इसमें ऊंच नीच का भाव आ जाता है। तो हम ये चाहते हैं कि जो हमारे जो लोग हैं दलित समाज के, जो कोली भी हैं जी, उनको कहा जाता है, जो एससी में आते हैं, एससी एससी एसटी इसमें आते हैं, कई जगह एसटी में आते हैं, कई जगह एससी में आते हैं और कई जगह ओबीसी में आते हैं, कई जगह जनरल कास्ट है, सामान्य वर्ग में है। तो हम चाहते हैं कि एक समान रूप से एक प्लेटफॉर्म पे आए सब लोग और सभी का एक महासंघ बने, एक विचारधारा बने और उस विचारधारा के साथ जो है लोग जुड़ें और समाज को एक गति दें और एकता कायम हो समाज में और विचारधारा बने, जो बुद्ध की शिक्षाएं हैं उनकी विचारधारा बने और वो फैले। तो बुद्ध के विचारों से ही देश जो है तरक्की करेगा, आगे बढ़ेगा और विश्वगुरु जो बनाने की जो कवायद चल रही है अभी वर्तमान में देश में, तो वो उससे इस हमारे स्टेप से जो है ये कायम हो सकेगी आगे। क्या अभी जो वर्तमान में अन्य संगठन चल रहे हैं कोली समाज के, तो उनको जोड़ने के लिए क्या आप अभी उनसे संपर्क साध रहे हैं? हमारा अभी कई संगठनों से संपर्क भी हुआ है, कई जो पदाधिकारी हैं, राष्ट्रीय अध्यक्ष वगैरह है, उनसे भी बात हुई है हमारी, जो क्षेत्रीय संगठन चलाते हैं, कई जिला स्तर पर चलाते हैं, कई प्रदेश स्तर पर चलाते हैं और राष्ट्रीय स्तर पे भी चलाते हैं, उनसे ही बात हुई है। तो उन लोगों के जो प्रतिनिधि हैं, उन संगठनों के प्रतिनिधि हैं, वो हम उनको एक एक जो दो एक एक करके जो प्रतिनिधि मांग रहे हैं, जो इस महासंघ का वो एक सदस्य बनेंगे और जो विचारधारा हमारे महासंघ की है जी, उस विचारधारा के अनुसार वो अपने संगठनों में उस विचार को ले जाएंगे और इस देश को जो है तरक्की के मार्ग पर